हाय गाइस, आज हमारे पास आ चुका है अपडेट रिनॉल्ट से। मैं अभी वापस आया हूँ रिनॉल्ट के सर्विस सेंटर से। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, तो हमारी गाड़ी चली थी 14,000 समथिंग। अब ये चल चुकी है 14,300। एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या इंप्रूवमेंट आई है। जैसे कि अब आप देखेंगे, पहले ब्रेकिंग में जो नॉइज आ रही थी वो इम्प्रूव हो चुकी है। अब ब्रेकिंग में कोई भी नॉइज नहीं है। जैसे आप देख सकते हैं, मैं इमरजेंसी में एकदम से ब्रेक लगाता हूँ। मायापुरी की एक खासियत और मैं आपको बताना चाहूंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरी गाड़ी में इस समय चारों व्हील कवर लगे पड़े हैं। लेकिन जब मैं इसको लेके गया था उनके पास, तो मेरे चारों व्हील कवर नहीं थे, क्योंकि मेरा जो एक व्हील कवर था वो निकल गया था ड्यू टू एनी रीजन। जब मैं ये प्रॉब्लम जो आई है ब्रेकिंग के लिए, इसमें आवाज आ रही थी, तो मैं चेक कराने के लिए गया था, तब मेरा एक व्हील कवर निकल गया था। तो उसका जो मैंने रिप्लेस किया था वो मैंने आफ्टर मार्केट से किया था। जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे पास एक व्हील कवर रखा हुआ है। इस व्हील कवर से, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, रिनॉल्ट मायापुरी ने हमें फिर से ये गाड़ी बना के दे दी है विद इन वारंटी। हमें कोई अपनी पॉकेट से ₹1 नहीं खर्च करना पड़ा। जैसे मैंने आपको बताया था, इसकी ब्रेकिंग में दिक्कत थी, ब्रेक तो ठीक करके दिए ही दिए, न्यू ब्रेक पैड डाले, जिसका ना ही मुझे कोई लेबर कॉस्ट देनी पड़ी, ना ही कोई मुझे ब्रेक पैड के चार्जेस देने पड़े, और ना ही जो व्हील कवर है। हो सकता है कि कस्टमर की अपनी गलती भी हो, ये व्हील कवर मुझसे भी निकला हो, लेकिन उन्होंने मुझसे एक क्वेश्चन भी फालतू नहीं पूछा और मुझे ये व्हील कवर लगा के दे दिया। ऐसा नहीं है कि मेरे को उन्होंने कोई स्पेशल ट्रीटमेंट दिया। उनका बिहेवियर जो है वो हर कस्टमर के लिए बिल्कुल सेम है। तो रेनो मायापुरी की तारीफ है इस चीज़ में। जहाँ और जो कंपनीज है, हुंडई जैसी हो गई, बाकी टाटा वगैरह हो गई, और जितनी भी स्टैब्लिश कंपनियां हैं, वो छोटी छोटी चीज़ों के लिए कस्टमर से पैसा ले लेती हैं। लेकिन रिनो मायापुरी जो है, स्पेशली जो ये डीलरशिप है और रिनो का जो नेटवर्क है, इनसे मुझे आज तक परेशानी नहीं हुई कि मुझे अपनी जेब से विद इन वारंटी कोई पार्ट चेंज करवाया हो और उसके लेबर चार्जेस मुझे देने पड़े हों। थैंक्स रिनो मायापुरी फॉर दिस सपोर्ट एंड लव। तो गाइज, मिलते हैं अगली वीडियो में। प्लीज़ हमें लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।